नमस्कार भाइयों, सर्द का मौसम आ गया है। आपको कफ, वाष्प, दमा, अस्थमा जैसे बीमारियों कुछ नुस्खे बताना चाहते हैं। आप दालचीनी के पाउडर को लीजिए और थोड़े से आधा चम्मच लें और उसको 1 चम्मच शहद में फेंट लीजिए। फेंटने के बाद हल्के गुनगुने पानी के साथ आप चाटिए। यकीन मानिए भाइयों, आपके शरीर के आपके वाष्पित रोग जितने भी हैं, आपका 80% रोग नियंत्रित हो जाएगा। भाइयों, इस नुस्खा को कीजिए। यकीन मानिए भाइयों, यह एक बहुत ही रामबाण इलाज है। आयुर्वेद के बिना पैसे का यह इलाज आप कीजिए। आपके 50 रोगों के लिए यह रामबाण इलाज है। भाइयों, इस वीडियो को शेयर कीजिए। आपके माध्यम से किसी का भी भला हो जाए।